गाइस B450 मदरबोर्ड की अनबॉक्सिंग होने वाली है। तो गाइस इसमें 2 SATA केबल हैं, एक DVD है जिसमें आप ड्राइवर वगैरह इसके अपने कर सकते हैं। तो गाइस ये ओपन होगा Ryzen 3600 सो ब्यूटीफुल प्रोसेसर एंड गेमिंग मदरबोर्ड AMD Ryzen 3600। तो वीडियो अच्छी लगी लाइक कर दें, कमेंट्स कर दें, सब्सक्राइब कर दें।